रूपाली इनामा। एमपी समाचार प्रेस में आपका स्वागत है। चलो जानते हैं आज की कुछ ताज़ा खबरों के बारे में। लुन्हेरा बुजुर्ग श्रावण माह के बुधवार के दिन लुन्हेरा बुजुर्ग क्षेत्र की महिलाओं द्वारा कावड़ यात्रा निकाली। 11 किलोमीटर की इस यात्रा में सैकड़ों महिलाएं शामिल हुए। नर्मदा तट चिड़िया से जल लेकर बोल के जय घोष करते हुए निकले। लुन्हेरा के रुद्रेश्वर महादेव मंदिर में भगवान भोलेनाथ की आरती कर जल अभिषेक किया गया। ग्रामीणों द्वारा सहभोज का भी आयोजन किया गया। इस मौके पर यात्रा का स्वागत करने जिला पंचायत सदस्य शिवराम गोपाल कन्नौज पहुंचे। मनावर से शकील खान अश्विन शर्मा की रिपोर्ट।